अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं, खैरियत से हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप लोगों ने मेरी पिछली वीडियोस देख ली होंगी जो कि फ़ीवर के ऊपर चल रही थी। फ़ीवर के बारे में सारी चीज़ें मैंने एक एक करके तरतीब से बता दी है। सो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जी कफ़ के ऊपर। कफ़ की दो किस्म की होती है कफ़, एक ड्राई कफ़ होती है और दूसरी आप लोग जो बलगम वगैरह वाली होती है ना। तो आज मैं आप लोगों को ना ड्राई कफ़ के बारे में बताऊंगा। तो ड्राई कफ़ की जो शुरुआत होती है ना जी, ये ज़्यादातर होती है जी अस्थमैटिक पेशेंट हो गए उनको होती है, या फिर हो गए जो बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करने वाले हो गए। बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करने की वजह से ना अंदर जो हमारे लंग्स होते हैं और जो हमारी सांस की जो नाली होती है, छोटी छोटी नालियाँ होती हैं जहाँ से हम हवा खारिज करते हैं, लेते हैं हम सांस, ऑक्सीजन खारिज करते हैं, लेते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं। तो ये सारी चीज़ें ना ऐसे समझें कि ये लंग्स के साथ जुड़ी होती हैं। तो जो स्मोकर होते हैं ना, वो स्मोकिंग करते करते उनको कई अरसा गुजर जाता है, हालांकि कोई फ़ायदा भी नहीं होता स्मोकिंग में। तो नालियाँ होती हैं, लंग्स होता है ना, वो अंदर स्टीम से ना भर जाता है। जो उसका धुआं होता है ना, सिगरेट का धुआं हो गया, हुक्के का धुआं हो गया ना, इससे अंदर लंग्स जो होता है ना वो भर जाता है। इससे भी जो है ना होता है, ये बड़ी मुश्किल से जाने वाली कफ़ होती है। दूसरी जो होती है ना वो एस्थमेटिक पेशेंट को होती है, जो मतलब कि दमे का पेशेंट हो गया, पुराना दमे का मरीज़ हो गया, या फिर ख़ानदानी मरीज़ भी होते हैं कुछ दमे वाले। तो दमे वाले जो मरीज़ होते हैं ना एस्थमेटिक, तो उनकी ना जो लंग्स होते हैं और फिर सांस की जो नालियाँ होती हैं ना वो सिकुड़ जाती हैं। तो जिस वजह से ना सांस लेना मुश्किल हो जाता है इंसान के लिए। तो बेसिकली जो जो खांसी जो कफ जो शुरू होती है ना, उसकी बेसिक रीज़न यही है कि जो हमारे जो फेफड़े होते हैं और जो सांस की नालियाँ होती हैं ना, उनमें या तो फिर धुआं भर जाना, स्मोकिंग की वजह से, या फिर अस्थमैटिक पेशेंट हो तो उसकी ना लंग्स और उसकी जो सांस वाली नालियाँ होती हैं ना वो सिकुड़ जाती हैं, जिस वजह से ना इंसान का ना सांस लेना मुश्किल हो जाता है। तो जब सांस लेने में दुश्वारी होती है ना, तो फिर जो है ना खांसी आती है। सांस लेने के दुश्वारी में के बाद जो है ना खांसी शुरू हो जाती है, फिर नालियाँ सिकुड़ जाती हैं, तो ये मसले शुरू हो जाते हैं। तो इसके लिए आप जो मेडिसिन इस्तेमाल करें, इसकी मेडिसिन में ना आपको स्टेरॉइड लेना भी ज़रूरी है। इंजेक्शन लगवाने पड़ेंगे, जैसे डेकाड्रान हो गया, हाइज़ोनेट हो गया, सोलोकार्टिव वगैरह ना, ये लगवाना ज़रूरी हो जाता है, ताकि जो हमारे अंदर के जो फेफड़े और सांस की नालियाँ जो बंद होती हैं ना, तो वो इनकी वजह से ना थोड़ी वो हो जाती हैं, सांस लेना थोड़ा सा आसान हो जाता है। उसके बाद एंटीबायोटिक, अच्छा सा एंटीबायोटिक लेना ज़रूरी होता है। अज़िथ्रोमाइसिन में आप सुबह शाम आपको लेनी पड़ेगी, कैप्सूल टैबलेट लेनी पड़ेगी। उसके बाद आपको हो सकता है एंटीबायोटिक इंजेक्शन भी लगाने पड़ जाएँ। एंटीबायोटिक बरनूला वगैरह लगा के एंटीबायोटिक इंजेक्शन भी लगाने पड़ सकते हैं। सेफ्ट्रिक्ज़ोन वगैरह हो गया, जैसे ये चीज़ें। और फिर साथ में ना निबुलाइजेशन भी ज़रूरी हो जाती है ऐसे मरीज़ों के लिए ना। तो निबुलाइजेशन में ये होता है कि सांस लेने में आसानी हो जाती है, जो नालियाँ होती हैं ना वो थोड़ी सी खुल जाती हैं। निबुलाइजेशन में जो सॉल्यूशन इस्तेमाल कराते हैं वो विंटोलिन भी हो जाता है, आर्टम क्लीनर भी हो जाता है, जो हम नॉर्मल सलाइन में मिक्स करके निबुलाइज़र में डाल के ना वो हम मरीज़ को निबुलाइजेशन करवाते हैं, जिसकी वजह से सांस लेना आसान हो जाता है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना। कल फिर एक और टॉपिक के साथ हाजिर होऊंगा आपकी खिदमत में। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक और बेल का बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।